अस्सलाम वालेकुम। मेरी पिछली वीडियो थी स्मोक के ऊपर। वो यकीनन आपने सुनी होगी कि किस तरह से जो ही ठंड आना शुरू होती है, हवा में जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स हैं, डस्ट है, पार्टिकुलेट मैटर है, कार्बन पार्टिकल्स हैं या डिफरेंट गैसेस हैं, वो उसी फोग यानी कि उसी धुंध के साथ मिक्स होकर एक चादर, एक बादल सा बना देती है हमारे एनवायरनमेंट में, और वो हमारे लिए मुसलसल एक एलर्जिक और एक इन्फ्लेमेशन का बायस बनता है। तो जो ही ये वाला मौसम आता है, हमारे क्लिनिक्स में भी, हमारे हॉस्पिटल्स में भी खांसी के मरीज़ बहुत ज़्यादा आना शुरू हो जाते हैं। और हर आने वाला मरीज़ ये कहता है कि डॉक्टर साहब, मैं बेशुमार खांसी के सिरप ट्राई कर चुका हूँ, मैं ये भी ले चुका, ये भी ले चुका, वो भी ले चुका, मेरी खांसी ठीक नहीं हो रही। तो मैंने सोचा कि मैं आज की वीडियो इसी टॉपिक के ऊपर बनाऊं, ताकि आपको अवेयरनेस दूं कि क्या हर खांसी का इलाज खांसी का सिरप होता है? नहीं, हर खांसी की वजह भी डिफरेंट होती है। फॉर एग्जाम्पल, खांसी अगर इन्फेक्शन से है, आपके गले की इन्फेक्शन है, गले में इन्फ्लेमेशन हो गई है, तो जब तक गले की इन्फेक्शन का या गले की इन्फ्लेमेशन का इलाज नहीं करेंगे, वो आपकी खांसी ठीक नहीं होगी। आप चाहे बेतहाशा सिरप पीते रहें, यू विल हैव टू गो टुवर्ड्स सम गुड एंटीबायोटिक्स या गुड एंटी इन्फ्लेमेटरी के कॉम्बिनेशन के साथ आप अगर लेंगे, आपके गले की सोजिश ठीक होगी, आपकी खांसी खुद ब खुद ठीक हो जाएगी। इसी तरह अगर जो पेशेंट हमारे पास आया है, अगर वो एस्थमा का शिकार हो चुका है, ठीक है, एस्थमा को लोग बहुत ज़्यादा सीरियस ले लेते हैं कि अगर हम किसी के सीने में सुनते हैं, व्हीज सुनाई देती है या हमें सीने में उसके रोंकाई वगैरह सुनाई देते हैं, तो पेशेंट जो है वो बहुत, और अगर डॉक्टर उसको बता दे कि आपको तो एस्थमेटिक हो रहे हैं, तो वो ज़्यादा घबरा जाता है। अच्छा, ऐसी सूरत में बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आपकी इन्फ्लेमेशन या इन्फेक्शन ब्रोंकाइटिस की शक्ल इख्तियार करती है, तो डेफिनेटली आपके लंग्स में हवा की जो नालियां हैं वो तंग हो जाती हैं, और जब हवा उनसे गुजरती है तो एक सीटी का इफेक्ट आता है, जिसे आम पेशेंट अपनी ज़बान में हम वीज कहते हैं, और अगर डॉक्टर उसको सुनता है तो उसको रोंकाई कहते हैं, वो जो स्टेथोस्कोप से सुनाई देते हैं। अच्छा, अब अगर ऐसी कंडीशन डेवलप हो चुकी है, तो जनाब आप जितने मर्जी कफ सिरप पीते रहें, जब तक आपकी वो हवा की नालियों की तंगी ठीक नहीं होगी, आपकी खांसी ठीक नहीं होगी। अब उस हवा की नालियों की तंगी को, यानी कि जिसे हम ब्रोंकोस्पैज्म भी कहते हैं, उसको ठीक करने की अद्वियात बिल्कुल डिफरेंट है। हवा की नालियों में तंगी आ जाने के बाद आपको ब्रोंकोडायलेटर्स लेने होते हैं। ब्रोंकोडायलेटर्स ये वो दवाएं होती हैं जो हवा की नालियों की तंगी को खोल देती हैं। जैसे पुराने ज़माने में आपने एक बड़ी ही कॉमन दवाई होती थी वेंटोलिन, वेंटोलिन का नाम सुना होगा, ठीक है। अब वो क्या करती है, वो हवा की नालियों को खोलती है। इसी तरह की और अद्वियात भी हैं बहुत सारी। अच्छा, अब क्या होता है कि उस दवा के साइड इफेक्ट्स भी बहुत हैं, यानी कि जो लोग वेंटोलिन यूज़ करते हैं या पहले बहुत ज़्यादा यूज़ होती थी, वो अगले दिन या कुछ घंटे के बाद आ जाते थे, उनके हाथों में ट्रेमर्स, हाथ कांपना शुरू कर देते थे, दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती थी, और वो घबराए हुए वापस आ जाते थे। वक्त के साथ साथ उनके अल्टरनेट्स डेवलप हुए, और वो अल्टरनेट्स हमारे पास आ गए इनहेलर्स की सूरत में, और नेबुलाइजर्स की सूरत में, या पफर्स की सूरत में। अब होता ये है कि अगर हम पेशेंट को कहते हैं कि आपकी जो खांसी है, वो उसके लिए हम आपको एक इनहेलर देंगे या कि पफर देंगे, या आपका जो बच्चा है उसको जो खांसी हो रही है वो ब्रोंकोस्पैज्म यानी कि नालियों की, हवा की नालियों की तंगी की वजह से हो रही है, तो आपने इसको नेबुलाइज कराना है, तो थोड़ा घबराहट का शिकार होते हैं। तो मेरी इस वीडियो का मकसद आपको ये बताना है कि देखें, खांसी का अगर आपने इलाज कराना है तो उसकी वजह को ट्रीट करना होगा। अगर वजह हवा में नालियों की तंगी है, ठीक है, तो फिर जब तक वो तंगी ठीक नहीं होगी, आपकी खांसी ठीक नहीं होगी। तो उसके लिए वो दवा जो पहले हम दे दिया करते थे कि आप इसको पानी के साथ खा लें, जो आपकी, जैसे वेंटोलिन मैंने बताया, जो हवा की नालियों को खोलती थी, अब वो दवा मैदे में जा रही है, मैदे में जज़ब होती है, फिर पूरे खून में शामिल होती है, फिर सर से लेके पाँव तक हर जगह पहुंचती है, और बहुत सारे साइड इफेक्ट्स करती है। तो क्यों ना आपको वो दवा दी जाए जो डायरेक्ट आपके फेफड़ों में चली जाए, जहां उसकी ज़रूरत है, ठीक है। अच्छा, फिर इसमें बाज़ औक़ात जब हम पेशेंट को स्टीरॉइड्स देते हैं, तो उस वक्त भी पेशेंट थोड़ा घबरा जाते हैं। देखिए, स्टीरॉइड्स उस वक्त, ओरल स्टीरॉइड्स उस वक्त दिए जाते हैं जब हम हर चीज़ को रूल आउट कर लेते हैं। अगर पेशेंट डायबिटिक है, हाइपरटेंसिव है, या पेशेंट को और कोई कोमॉर्बिड्स हैं, तो हम उनको अवॉइड करते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसी कॉन्ट्रा इंडिकेशन ना हो, तो स्टीरॉइड्स बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि एक्यूट ब्रोंकाइटिस में या क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस है तो एक्यूट और क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में स्टीरॉइड्स बहुत ही इफेक्टिव होते हैं। तो अगर डॉक्टर आपको समझ बूझ के दे रहा है स्टीरॉइड्स, तो आप वो भी ले लें। जो हमारे इनहेलर्स होते हैं, इनके अंदर भी स्टीरॉइड्स शामिल होते हैं, जो डायरेक्ट आपके लंग्स में जाते हैं और वहां पर अमल करते हैं जहां पर उनकी जरूरत है, और हवा की नालियों को खोलते हैं,
اور اینٹی بایوٹکس انفیکشن کو ختم کرتی ہیں اور آٹومیٹیکلی یہ کھانسی ٹھیک ہو جاتی ہے. میں نے دیکھا کہ پیشنٹس، کیونکہ آج کل ایک عام کف سیرپ بھی کم از کم 300 350 تک چلا گیا ہے. اب پیشنٹ جو ہے جناب یہ لیا وہ لیا، جتنے اشتہار آ رہے ہیں وہ سارے کف سیرپ یوز کر لیے، لیکن چونکہ وجہ ٹھیک نہیں ہوئی تو کھانسی ٹھیک نہیں ہوگی. دوسرا یہ کہ اگر جو بچے ہیں جیسے نومولود بچوں کو بھی یہ مسئلہ ہو جاتا ہے تو اس کے لیے بیسٹ دوا ہوتی ہے نیبولائزرس. تو میں نے اپنے بہت سارے پیشنٹس کے گھروں میں اب نیبولائزر رکھوا دیے جن کے بچوں کو یہ فریکوینٹ پرابلم ہوتے تھے، سانس ہوا کی نالیوں کی تنگی ہو جانا، برونکوسپیزم، پھر کھانسیاں. تو نیبولائزرس کے آنے کے بعد ان کی لائف بہت ایزی ہو گئی ہے. اب وہ ادھر ادھر نہیں بھاگتے، ٹھیک ہے، ایسے ہی بے فضول قسم کے جو کف سیرپس ہیں ان کو یوز نہیں کرتے اور ڈائریکٹ وہ ٹریٹمنٹ کرتے ہیں جو ان کو ملنا چاہیے. ٹھیک ہے، یعنی کہ بچوں کا بھی جو ٹریٹمنٹ ہے اس کے لیے بھی نیبولائزرز آر دا بیسٹ ٹریٹمنٹ، جو ڈائریکٹ بچے کے اندر جاتے ہیں اور بغیر کسی سائیڈ افیکٹ کے بچے کی کھانسی کو ٹھیک کرتے ہیں. تو چونکہ اب موسم آ چکا ہے، اسموگ ہے، ٹھنڈ آنے والی ہے، یہ مسئلے بہت بڑھ جاتے ہیں. تو میں نے سوچا کہ میں اپنے ویورز کو، دیکھنے والوں کو یہ بتاؤں کہ اگر آپ کو کھانسی بہت زیادہ ہے تو ڈائریکٹ ڈاکٹر کے پاس جائیے. یہ نہیں کہ آپ نے 4-5 دن مختلف کف سیرپ یوز کیے پھر ڈاکٹر کے پاس چلے گئے، تاکہ ڈاکٹر آپ کو صحیح طور پر آپ کی تشخیص کر لے اور آپ کو اس کے اکارڈنگلی ٹریٹمنٹ دے، تو جس سے آپ کی کھانسی ٹھیک ہو جائے گی. دوسرا میسج یہ تھا کہ انہیلر سے بالکل مت ڈریں، انہیلرز آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہیں. اور نمبر 3 پہ میں یہ بتانا چاہوں گا کہ وہ لوگ جو مسلسل زکام کا، نزلے کا شکار رہتے ہیں، ان کے لیے بیسٹ ٹریٹمنٹس ہے ناک کے اندر کرنے والے اسپریز. مطلب کہ آپ اگر اینٹی الرجیکس کھائی جا رہے ہیں جو آپ کو سارا دن نیند کی کیفیت سست کر دیتی ہیں، بجائے اس کے آپ ناک کے اندر کی جو جھلی ہے اس کی انفلیمیشن کو ختم کریں. ٹھیک ہے، اپنے ڈاکٹر صاحب سے کہیں کہ ہمیں وہ دوا دیں جو ہمارے ناک کی، ہمیں جب ناک میں مرچیں لگتی ہیں، خارش ہوتی ہے، ہمیں چھینکیں آتی ہیں، زکام شروع ہو جاتا ہے، تو آپ وہ دوا کیوں نہیں لیں جس سے ڈائریکٹ آپ کے ناک کی جھلی کی سوزش ٹھیک ہو جائے، انفلیمیشن ختم ہو اور آپ زکام سے محفوظ ہو جائیں گے. بہت سارے پیشنٹس ایسے ہیں میرے جن کو کرونک زکام رہتا تھا اور ان کو صرف ناک کے اسپرے سے اتنا آرام آ گیا کہ اب ان کا مسئلہ ہی حل ہو چکا ہے. تو یہ مقصد تھا میرا آج کی ویڈیو کا کہ آپ اپنا خیال رکھیے گا. موسم آ چکا ہے، ٹھیک ہے، تو میرا واٹس ایپ نمبر بھی آپ کے پاس موجود ہوتا ہے. تو آپ کو جو بھی پرابلم ہو آپ مجھ سے شیئر بھی کر سکتے ہیں اور آپ مجھ سے ایڈوائس بھی لے سکتے ہیں. اور آپ اپنا خیال رکھیں. وہ الرجنس جو آپ کو تنگ کرتے ہیں، وہ جیسے ڈسٹ ہے اس سے بچیں. باہر جاتے وقت اسموک بہت زیادہ ہے، ماسک لگا کے باہر نکلیں. ناک صاف کرتے رہیں، کلیاں کرتے رہیں اور فریکوینٹ نیم گرم پانی کا یوز کرتے رہیں. بلا ضرورت گھر سے باہر مت نکلیں. ٹھیک ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.